liberalization. Today we'll continue the story of a Vilas and the Sakal. Story of a Vilas and Sakal. It will be on a third, fourth page of a chapter. So government has tried to improve the capabilities of a human resource by providing the better health education, health services and educational services. Health services and educational services through which has government has investing in there in such fields. Health and education are considered under the which sector of our economy? Anybody? Health and education. Health and education. Are these associated with the production of goods? Then these are dash. Health and education in India are dash. Must. Okay, yes, you. These are the services. Health and education are the services. These are not neither associated with the production of goods. These both are the services. Government of India. It has directly contributing in improving the health and education through which the efficiency and capabilities of a human resource can develop. It's our economics period, Ashdeep Singh, not history. It's our economics period. Book ke pehle page pe history likha hua hai. Kabhi book kholo to pata lage, book kaun si hai? Nahi hai, no problem. At least galat book to mat open karo. Yes, the government has investing to improve the health and education through which efficiencies and capabilities of a human resource can improve. Show it to him. It's economic soup. Next is a quality of education. Sorry, economic activities. Activities, the types of activities. Activities in economy. Activities are generally known in economy for production of goods and services. Activities are generally known in economy for production of goods and services. Generally, the activities are of the two types, economic activities and non-economic activities. Economic activities and non-economic activities. Production of goods and services. Activities are associated with production of goods and services in economy. Goods and services in economy. Production of goods and services in economy. These are generally categorized into two categories, economic activities and non-economic activities. Now let's start from the first, economic activities. Those activities, those group of activities which helps to generate, speed is okay. Those group of activities which helps to generate income means to which the such activities people earn their livelihoods. People earn their livelihoods are economic activities. Economic activities divided into three parts. Economic activities divided into three parts. First, primary activities, second, secondary activities, and tertiary activities. Tertiary, primary activities, secondary activities. And tertiary activities. So first, primary activities. Primary activities. Those activities which are directly associated with activities which are directly associated with production of raw materials means
whatever the product is produced through the primary activities, it can't consume by consumers directly. It needs a refinement, processing required. It produces raw materials. Primary activities produce raw materials which require processing. Processing, which require processing, which require processing. Raw materials which require processing for consumption. These activities are directly associated with land and water resources. Land and water resources. So the group of the activities which are directly associated with the land and water resources are primary activities. They are the primary activities. Land and water resources. Third, these activities are also known as a basic activities. Primary activities are also known as the basic activities. Why? Because production of goods in economy are based on it. If the primary sector, primary activities, it will not produce the goods, then other activities, it can't be exist in economy. Agar raw material nahi hoga, how can we manufacture the goods? Agar wheat nahi hoga, how can we manufacture the biscuit or bread? Theek hai, raw material is a commodity. That's why these are the basic activities. These are also known as the basic activities. Till there any doubts? Examples, agriculture. Agriculture is associated with the land resource. Fishing, water resource. Mining through which we extract the minerals beneath the layers of earth crust, land say associated. Fourth, forestry. Forestry, आपने कुछ कहा था? Example दी थी आपने क्या? कुछ कहा था गुरुपाल आपने? Agriculture, forestry, mining, fishing, all these are directly associated with the land and water resources. Land and water resources. Clear? किसका कोई doubt है? गुरुपाल? नहीं है? Secondary activities. The speed is okay. Speed. Those activities. Chaliye. So secondary activities are also known as a manufacturing activities. Manufacturing. Primary activities known as a basic activities. They are known as a manufacturing because these activities are associated with manufacturing of products. Manufacturing of products. So secondary activities, those activities which are used raw materials produced by, secondary activities are those activities. Which are produced goods on the basis of raw materials produced by primary activities. Names. Produce goods based on a raw materials produced by primary activities. Secondary activities manufacture or produce the goods based on a raw materials produced by primary activities. Their goods are directly consumed by consumers. It can be directly consumed by consumers. For example, bread, biscuit,
डायरेक्टली कंज्यूम होते हैं, रेडीमेड गारमेंट्स, क्लियर? एग्जाम्पल एग्जाम्पल आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज विच आर यूज अ रॉ मटीरियल ऑफ अ रॉ आयरन, आयरन एक्सट्रैक्ट थ्रू द माइनिंग प्रोसेसेस ऑफ अ प्राइमरी सेक्टर, प्राइमरी एक्टिविटीज विच यूज एज अ रॉ मटीरियल इन आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अ अलॉय, स्टील इज एन एग्जाम्पल ऑफ अ अलॉय. व्हाट इट मीन्स अलॉय बेदी, हर्षित बेदी, अलॉय मीन्स व्हाट? अच्छा, गाड़ी के जो टायर लगते हैं उसको अलॉय कहते हैं. मेरा क्वेश्चन है व्हाट इट मीन्स अलॉय, मैंने ये नहीं कहा वेयर इज द अलॉय यूज्ड, क्वेश्चन कुछ और था, मीनिंग व्हाट इट मीन्स अलॉय. यस सुशांत, अलॉय इज अ मिक्सचर ऑफ टू और मोर देन टू मेटल्स, थैंक यू. स्टील इज अलॉय, स्टील इज अलॉय विद व्हिच हैज फॉर्मड विद द कॉम्बिनेशन ऑफ आयरन एंड जिंक. यस अंशा, कार्बन. यस हर्षिता, आयरन तो कह दिया मैंने. हाँ जी, स्टील इज मैन्युफैक्चर्ड विद द कॉम्बिनेशन ऑफ आयरन एंड आयरन सॉरी आयरन एंड एंड जाके भेज देना. 15, nobody, 10, TIN, चलिए. क्रोमियम ऑल्सो भी, इट हैज ऑल्सो यूज फॉर अ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अ स्टील फॉर देयर हार्डनिंग. चलिए आगे, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज, एग्जाम्पल एज आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज, कॉमा शुगर इंडस्ट्रीज, जूट मिल्स, सो मेनी नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स आर देयर. All these are included under the secondary activities. These are included under the secondary activities. Now, primary and secondary both are the interdependent. Without the existence of a one, other can't exist. As you read, as a raw material is not there, then how can we produce a goods in our industries? Agar raw material hi nahi hai, to saman kahan industry mein kaise banega? आते हैं भाई, पहले ये बता रहे. सो सेकेंडरी सेक्टर, इट इज बेस्ड अपॉन अ प्राइमरी सेक्टर, इट्स अ डिपेंडेंस, डिपेंडेंस ऑफ अ सेकेंडरी सेक्टर ऑन अ प्राइमरी सेक्टर. सेम एज अ प्राइमरी सेक्टर आल्सो डिपेंडेंट ऑन अ सेकेंडरी सेक्टर. हाउ? फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइजर्स एज अ इनपुट विच हैज यूज फॉर अ प्रोडक्शन, ठीक है. अगर फर्टिलाइजर्स फॉरेस्ट्री में यूज होते भी नहीं है, नो प्रॉब्लम. मशीनरी, मशीन्स विच आर मैन्युफैक्चर इन अ इंडस्ट्रीज, ट्रैक्टर्स, ठीक है, प्लोशियर्स, दीज आर द मैन्युफैक्चर्ड गुड्स ऑफ अ सेकेंडरी सेक्टर. बोथ आर द इंटरडिपेंडेंट, विदाउट द एग्जिस्टेंस ऑफ अ वन अदर कांट एग्जिस्ट. जूट विच हैज प्रोड्यूस थ्रू द एग्रीकल्चर, इट हैज यूज इन अ मैन्युफैक्चरिंग सेकेंडरी सेक्टर, जूट मिल्स, ठीक है ना. बोथ आर इंटरडिपेंडेंट, एक नहीं होगा तो दूसरा एग्जिस्ट नहीं कर सकता. बिकॉज इन, एक और रीजन है, इंडिया में एग्रीकल्चर, इन आर कंट्री एग्रीकल्चर इज डिपेंडेंट ऑन रेनफॉल. अगर रेन मानसून नॉर्मल है, देन दे विल बी एज अ नॉर्मल प्रोडक्शन, प्रोडक्शन इट विल बी एज अ नॉर्मल, बिकॉज दैट रेन इट विल बी सपोर्टेड फॉर द ग्रोथ ऑफ अ प्लांट. बट दिस ईयर नॉर्मल दे आर लेटर, दे आर डिलेड एज पर देयर नॉर्मल कंडीशंस. नेक्स्ट चैप्टर इज अ क्लाइमेट ज्योग्राफी में, उसमें पढ़ेंगे. नॉर्मली द एस्टिमेटेड टाइम ऑफ अ मानसून इन इंडिया इज द फर्स्ट वीक ऑफ जून, जब तक वो केरला तक आ जाते हैं उनको 40 से 50 डेज लगते हैं पंजाब तक पहुंचने के लिए, उन विंड्स को विच आर स्ट्राइकिंग ओवर द वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया, ठीक है ना. ड्यूरेशन बढ़ गई, अगर डिले होगा, मानसून का एस्टिमेटेड टाइम है 15 से लेकर 20th जुलाई तक पंजाब में आ जाते हैं, जो बारिश अभी स्टार्ट हुई थी, नॉर्मली वो डिले चल रही है. अगर वो डिले होगी तो प्रोडक्शन इंपैक्ट होगा. व्हेन द वाटर इज रिक्वायर्ड इन एग्रीकल्चर फील्ड्स, इफ द वाटर नॉट प्रोवाइडेड देन द साइमल्टेनियस प्रोडक्शन विल इंपैक्ट, ठीक है ना. जो अभी डिले में चल रहे वो डिले में लेट तक चलेंगे. नॉर्मली मानसून का एडवांसिंग मानसून सीजन सितंबर तक माना जाता है, एंड अक्टूबर इज द सीजन व्हेन द पैडी इज हार्वेस्ट. अभी पैडी का सोइंग पीरियड क्रॉस हो गया, अभी ग्रोइंग पीरियड स्टार्ट हो गया, ठीक है ना. ग्रोथ हो रही है पैडी के प्लांट की, राइस के प्लांट की. अगर वो राइस का प्लांट अगर वो हार्वेस्ट नहीं हुआ अक्टूबर तक, उसकी क्वालिटी डाउन चली जाएगी, उसका जो ग्रेन होगा वो ब्लैक पड़ जाएगा अगर अक्टूबर के टाइम बारिश होगी, ठीक है ना.
अगर डिले मॉनसून से तो डिले का इंपैक्ट प्रोडक्शन पे भी पड़ेगा। चले आगे, एनी क्वेश्चन स्टिल देयर? प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंटरडिपेंडेंस, यस ठीक है, तो बोथ आर इंटरडिपेंडेंट। फर्टिलाइजर्स प्रोड्यूस इन अ सेकेंडरी सेक्टर, मशीनरी प्रोड्यूस इन अ सेकेंडरी सेक्टर, दे आर यूटिलाइज एज अ रॉ मटेरियल और इनपुट्स इन प्राइमरी एक्टिविटीज फॉर प्रोडक्शन। एनीबडी एल्स? ऑनलाइन ऑफलाइन? यस अर्शदीप सिंह, एनी क्वेश्चन? केशव नहीं है, हम पूछे कुछ नहीं? अगर आपको क्वेरी नहीं है तो, अदरवाइज यू हैव टू आस्क क्वेश्चन, यू हैव टू आस्क योर क्वेरी। कॉइन की दो साइड से होती है, अगर आपने नहीं देना फिर सेकंड टेल आ जाएगा। चलो पहले टर्शरी करते हैं, उसके बाद पूछते हैं। टर्शरी एक्टिविटीज, दीज एक्टिविटीज आर नोन एज अ सर्विस एक्टिविटीज, सर्विस सेक्टर। प्राइमरी नोन एज अ बेसिक, सेकेंडरी नोन एज अ मैन्युफैक्चरिंग, टर्शरी इज नोन एज अ सर्विस, सर्विस सेक्टर। इट नीडर प्रोड्यूस द गुड्स बट प्रोवाइड सर्विसेस, टर्शरी सेक्टर प्रोवाइड सर्विसेस। टर्शरी सेक्टर इट इज नाइदर प्रोड्यूस गुड्स रादर देन एज सर्विसेस, इट प्रोड्यूस द सर्विसेस। देयर आर बेसिकली द टू टाइप्स ऑफ द सर्विसेस आर प्रोड्यूस इन टर्शरी सेक्टर। वन एज अ बेसिक सर्विसेस, बेसिक सर्विसेस। टर्शरी सेक्टर इज जनरली प्रोड्यूस एज अ टू काइंड्स ऑफ अ सर्विसेस, बेसिक सर्विसेस। बेसिक की बात की जा रही है तो वो सबसे एसोसिएटेड है, रिलेटेड विद द ह्यूमन रिसोर्स। अश्री रिलेटेड विद द पीपल, ह्यूमन रिसोर्स। बेसिक सर्विसेस लाइक हेल्थ, एजुकेशन, सैनिटेशन, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, दीज आर द बेसिक सर्विसेस, बेसिक सर्विसेस। कबाड़ी वाला बेसिक नहीं है, इट इज ऑल्सो अ सर्विस। मिल्क मैन विच हैज प्रोवाइडिंग द मिल्क टू यू एट योर डोर स्टेप, इट इज ऑल्सो अ सर्विस। वेजिटेबल वेंडर इज अ सर्विस। इस्त्री वाला, आयरन मैन। चले सर, सेकेंड काइंड ऑफ द सर्विसेस आर द इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस। इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस विच सपोर्ट्स, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस विच सपोर्ट्स। बेसिक सर्विसेस सपोर्ट्स द ग्रोथ ऑफ अ ह्यूमन रिसोर्स, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस सपोर्ट्स, इट सपोर्ट्स डेवलपमेंट इन इकोनॉमी। कंट्री से एसोसिएटेड है इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस। एग्जाम्पल, इट सपोर्ट्स द इकोनॉमी, डेवलपमेंट इन इकोनॉमी। बेसिक सर्विसेस एसोसिएटेड विद द ह्यूमन रिसोर्स, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेस एसोसिएटेड विद द इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इकोनॉमिक डेवलपमेंट। एग्जाम्पल, रोड्स, रोड्स, जहां पर रोड्स अच्छी होंगी, वेल डेवलप्ड means of a transport, it will be as a developed industrialist, they try to set up their centers in such areas. ठीक है ना, movement of goods, raw material को लाना, labor को लाना ले जाना, it will be as a easier if the means of transport are well equipped, well developed. वो government avail करेगी ना, government is responsible for this. हाँ जी, नीचे करके बोलो। हाँ, उसके अंदर ही आएगा। फॉर दिस एज अ एजेंसी इज देयर विच हैज मेंटेन्स द हाईवेज, NHAI, नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जो हाईवे नॉर्मली सारे बनाती है। ठीक है ना, मोस्ट ऑफ द टाइम आपने देखा होगा प्राइवेट कंपनीज टैक्स लेती हैं। केशव क्या कहा जाता है उसको? रोड टैक्स लिया जाता है। आप जा रहे हो, चंडीगढ़ गए हो कभी? गए हो ना, दिल्ली गए हो, चंडीगढ़ बहुत जगह गए, अमृतसर भी गए होंगे। जब रास्ते में जाते हैं कहीं पर टैक्स लेते हैं, उस टैक्स को क्या करते हैं? वेट, केशव ओनली, इट्स फॉर केशव। टोल टैक्स लेते हैं, प्राइवेट कंपनीज टोल टैक्स ले रही हैं। ठीक है, अब रोड प्रोवाइड करने का काम है गवर्नमेंट का, पर वो टैक्स ले रही है प्राइवेट कंपनीज। क्यों? गवर्नमेंट नॉट हैविंग अ फंड्स
ठीक है ना, फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है, क्राइसिस चल रहा है या रिसोर्सेस नहीं है गवर्नमेंट के पास, गवर्नमेंट इट विल हायर अ प्राइवेट कंपनीज फॉर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम, 20 इयर्स का टाइम पीरियड होता है, दैट कंपनी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर अ कंस्ट्रक्शन एंड मेंटेनेंस ऑफ अ रोड फॉर द नेक्स्ट 20 इयर्स, उस 20 इयर्स के टेन्योर के बीच में इट विल कलेक्ट द टोल टैक्स, ठीक है, उसका 30% शेयर वो गवर्नमेंट को दे देंगे, 70% इट विल बी एज अ यूज बिकॉज उसने रोड बनाई है, वो मेंटेन भी कर रहा है, ठीक है ना, 20 इयर्स के बाद वो जो रोड के राइट्स हैं इट विल बी एज अ ट्रांसफरेबल टू द गवर्नमेंट, वो गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहेंगे, बिकॉज द गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर सच काइंड ऑफ सर्विसेज, रोड्स कॉमा सेकंड ट्रांसपोर्ट कॉमा बैंकिंग, बैंक्स रितिका करिए, बैंक्स कैसे सर्विस हुई, बैंक्स है दे आर जनरली डूइंग द वर्क ऑफ लेंडिंग द मनी टू द पीपल टू जनरेट देयर सोर्सेस ऑफ एम्प्लॉयमेंट, द पर्सन इज अनएम्प्लॉयड, पर्सन इज अनएम्प्लॉयड, हाउ टू जनरेट देयर इनकम बाय गेटिंग अ लोन फ्रॉम द बैंक्स, बैंक्स आर प्रोवाइडिंग द सर्विस, ठीक है ना, चलिए बैंक्स, इंश्योरेंस, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, मार्केटिंग, कम्युनिकेशन, टूरिज्म, थैंक यू, ट्रेड, कॉमर्स, रोड्स, बैंकिंग, इंश्योरेंस, कम्युनिकेशन, ऑल दीज आर द सर्विसेज, इंफ्रास्ट्रक्चरल सर्विसेज, इंफ्रास्ट्रक्चरल, हेदे ने कहा टूरिज्म कैसे अब ये सर्विस हो गया, वो भी इंफ्रास्ट्रक्चरल, उससे फायदा क्या होगा गवर्नमेंट को, टूरिज्म के लिए हेरिटेज सेंटर्स डेवलप बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है ना, अगर हेरिटेज सेंटर्स जैसे अगर अमृतसर में जाते हैं, व्हाट्स द नेम ऑफ अ डैट फोर्ट ऑफ रणजीत सिंह, महाराजा रणजीत सिंह विथ गोविंदगढ़ फोर्ट, गोविंदगढ़ फोर्ट, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर देयर मेंटेनेंस, अगर ऐसे हेरिटेज सेंटर्स होंगे देन द पीपल इट विल बी मूव टुवर्ड्स सच एरियाज, ठीक है ना, अगर बाहर से लोग आएंगे विजिट करेंगे इट विल बी एज अ स्पेंड देयर रिसोर्सेज इन आर कंट्री, सॉरी इन आर स्टेट, इट विल बी एज अ बेनिफिशियल फॉर पीपल टू अर्न देयर लाइवलीहुड्स, ठीक है ना, तो हेदर क्लियर, वेरी गुड क्वेश्चन हेदर, एनीबडी एल्स, यस कुशान, उसका हो रहा है जो कॉन्ट्रैक्टर है उसको लॉस हो रहा है, अभी टोल्स बंद है ना, लॉस उसी का हो रहा है, क्यों हो रहा है, उसने एक इन्वेस्टमेंट की, मैंने मेरे पास एक प्राइवेट कंपनी है, मैंने रोड्स बनाई है, अगर रोड्स को मुझे टैक्स नहीं मिलेगा लॉस मुझे ही होगा, क्योंकि मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट है वो साइंड है 20 साल के लिए, 20 इयर्स के लिए, ठीक है, हाँ जी, गवर्नमेंट क्यों पे करेगी, गवर्नमेंट गिवन द राइट्स, आपको राइट दे दिया, आप टैक्स लो, पर टैक्स की भी एक लिमिट सेट कर दी जाती है कि इतना टैक्स आप ले सकते हैं, ये नहीं कि अननेसेसरी आप 1000 रुपीज पर कार ही लेने लग जाओ, क्योंकि रोड तो सबको जाइए, ठीक है ना, आप एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते किसी को, गवर्नमेंट इट विल सेट एज अ सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस, उसको ऑर्गेनाइज सेक्टर कहा जाता है एक कंट्री के अंदर, जिसमें रूल्स एंड रेगुलेशन को प्रॉपरली फॉलो किया जाता है, ठीक है ना, उस टेन्योर का जब टाइम पीरियड खत्म हो जाएगा दैट कंपनी इट कांट बी एज अ कंटिन्यू, और गवर्नमेंट चाहे तो उसको कंटिन्यूएशन कर सकती है, अदरवाइज नो, सच राइट्स ऑफ अ रूट्स इट विल बी एज अ ट्रांसफरेबल टू द गवर्नमेंट, ठीक है ना, ऐसा ही हर जगह होता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस दे आर आल्सो गिविंग द कॉन्ट्रैक्ट टू द कंपनीज टू प्रोवाइड सर्विसेज, सच सर्विसेज विच आर नेसेसरी फॉर द ग्रोथ ऑफ अ ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है ना, टर्शियरी सेक्टर, नाउ द टर्शियरी सेक्टर इज आल्सो द इंटरडिपेंडेंट ऑन प्राइमरी एंड सेकेंडरी, प्राइमरी एंड सेकेंडरी, हाउ, गुड्स, गुड्स विच आर प्रोड्यूस इन अ प्राइमरी एक्टिविटीज, एग्रीकल्चर में जो प्रोडक्शन हुई है उसको मार्केट तक ले जाने के लिए ट्रेड चाहिए, ट्रांसपोर्ट चाहिए, रोड चाहिए, इट्स अ सर्विस, प्राइमरी सेक्टर एंड टर्शियरी सेक्टर इज अ इंटरडिपेंडेंट, ठीक है ना, फार्मर रिक्वायर अ मनी फॉर अ प्रोडक्शन, फॉर अ परचेसिंग ऑफ द सीड्स, फर्टिलाइजर्स और एग्रीकल्चर इनपुट्स, उसके लिए लोन चाहिए, लोन बैंकिंग सर्विसेज इज द टाइप ऑफ द सर्विस, तो प्राइमरी एंड सेकेंडरी आर इंटरडिपेंडेंट, ठीक है ना, एक और एग्जाम्पल है क्रॉप इंश्योरेंस होता है, अनसर्टेन टाइम पे ड्रॉट पड़ गया, क्रॉप फेलियर हो गया, क्रॉप की प्रोडक्शन हुई, अंडर सच सर्कमस्टेंसेस एटलीस्ट द कंपनसेशन इट शुड बी गिवन टू द फार्मर, इसलिए क्रॉप इंश्योरेंस भी होते हैं, यस गौरव आप कुछ पूछना चाहते हैं, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, क्लियर, नाउ द प्राइमरी सेकेंडरी इज ऑल्सो इंटरडिपेंडेंट, primary and secondary are also interdependent, primary and secondary sectors they are interdependent, manufactured goods export towards other countries through the service sector, port cities through the roads
These goods are moved from production sites towards the ports of a country, वहां से export किया जाता है, ठीक है ना? So all these three are the interdependent. Primary activities, secondary activities, and tertiary activities are interdependent. Secondary activities are also known as manufacturing activities. Jabji, manufacturing activities, because in this these activities, in this sector or such activities which are produce the goods. Secondary activities are produce the goods based upon a product produced by the primary activities. जो प्राइमरी सेक्टर जो सामान प्रोड्यूस करता है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है, उसको मैन्युफैक्चर प्रोसेस किया जाता है फॉर मेकिंग ऑफ अ फिनिश गुड्स, सच गुड्स विच कैन बी एज अ कंज्यूम बाय द कंज्यूमर्स. टिल देयर एनी डाउट्स, एनीबडी? टू मिनट्स आर देयर, आस्क योर क्वेरीज ऑनलाइन एंड ऑफलाइन. एनीबडी हैविंग एनी ऑफ अ क्वेरी दे कैन आस्क. Yeah, secondary activities, cotton textile industries, jute mills, metallurgical industries, iron and steel industries, oil refineries. Oil refinery kya hoti hai? Wahan, in world market, there is generally as crude oil sell by the countries. Said properly, Gurupal. Crude oil, kacha tel becha jata hai. Theek hai na? In world market, when we extract the crude oil beneath the surfaces of the earth crust, wo kacha tel nikalta hai. Their impurities are separated at the place named as a refineries, oil refineries. Oil refineries. Crude oil has a raw material used in oil refineries to separate their impurities. उसमें से डीजल पेट्रोल वो सेपरेट किया जाता है, ठीक है? फिर वहां से सप्लाई किया जाता है थ्रू पाइपलाइन ट्रांसपोर्टेशन. हाँ जी, मथुरा से कहां पे आता है? वेरी गुड, मथुरा से जलंधर आती है. गैस पाइपलाइन है वो, पेट्रोल की नहीं है, गैस की है. हाँ नहीं, गैस की है, पेट्रोल की है. वेल एंड गुड, चलें आगे. इंडिया के जो लॉन्गेस्ट पाइपलाइन है, इट इज HVJ, नो नीड टू राइट, हजीरा विजयपुर जगदीशपुर. इंडिया की लॉन्गेस्ट पाइपलाइन है, ठीक है? ये स्टार्ट होती है गुजरात से लेकर उत्तर प्रदेश तक जाती है, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश. टिल देयर एनी डाउट्स, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, दोज एक्टिविटीज विच आर एसोसिएटेड विद द अर्निंग ऑफ लाइवलीहुड्स आर इकोनॉमिक एक्टिविटीज. दे आर जनरली नोन एज द इकोनॉमिक एक्टिविटीज. हाँ जी, क्या कहा? नॉन इकोनॉमिक करते हैं, पेशेंस रखो, चलें. इकोनॉमिक का स्पेलिंग शायद गलत है, ECONOMIC. हाँ बोलो, कैसे थे? मैंने कुछ भी, मुझे नहीं ऐसे याद, याद यू नहीं ऐसे. हाँ जी, गुजरात मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश, HBJ कहते हैं उसको, हजीरा बीजापुर जगदीशपुर, लॉन्गेस्ट पाइपलाइन मानी जाती है इंडिया की. हाँ जी, नो नीड टू राइट, ये नहीं आएगा, जस्ट एग्जांपल. डन. नेक्स्ट, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज. यस अश्विनी, यू वांट टू आस्क? केशव, नो, व्हाट्स योर नेम? थर्ड बॉय नेक्स्ट टू अश्विनी, ईशान. ईशान, आस्क योर क्वेरी टू अश्विनी. इफ यू आर हैविंग एनी ऑफ अ क्वेरी, यू कैन आस्क. If you are not asking